दोस्तों ईयरफोन और हेडफोन का यूज हम सभी करते हैं और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस वीडियो को देख रहे 90% से भी ज्यादा तेजस्वी लोग कान में ईयरफोन लगाकर बैठे हैं। लेकिन क्या आपने कभी ये अंदाजा लगाया है कि ये कितना खतरनाक साबित हो सकता है? जयपुर राजस्थान में रहने वाले एक 27 साल के युवक राजेश कुमार के कान में ईयरफोन फटने से उनकी मौत हो गई, जिसके बाद इस वीडियो को बनाना हमारे लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण हो गया था। तो दोस्तों ईयरफोन को लगाने के बाद हमारे कानों पर हो रहे परिणामों के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। नंबर 1, ईयरफोन लगाने से आप सुनने की क्षमता खो सकते हैं। जी हाँ, अगर आपको देर तक लाउड म्यूजिक सुनना पसंद है तो ये आपके सुनने की शक्ति धीरे धीरे कम कर देगा और आप बहरे हो जाओगे। तो जितना हो सके उस वॉल्यूम के वार्निंग मैसेज पर ही रुक जाए और धीरे वॉल्यूम रखकर ही इस टेक्नोलॉजी का मजा ले। नंबर 2, अगर आप अपने ईयरफोन्स अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करते हैं तो आपको अपनी इस आदत को बदलना होगा, क्योंकि जब हम किसी ईयरफोन को एक्सचेंज करते हैं तो मान लीजिए अगर उनके कान में कुछ इन्फेक्शन हो तो जाहिर सी बात है वो इन्फेक्शन का खतरा आपको भी हो सकता है। तो इस तरह की चीजों से बचे और अपना हेडफोन किसी को भी ना दे और ना ही किसी और का हेडफोन आप यूज करें, जिससे आप भी सुरक्षित रहेंगे और बाकी सब भी सुरक्षित रह पाएंगे। नंबर 3, कानों में दर्द होना। आप जितने चाहे महंगे हेडफोन्स खरीद ले, अगर आप देर तक इसका इस्तेमाल करोगे तो आपके कानों पर प्रेशर पड़ेगा और आपके कान दर्द करने लगेंगे, जिसके कुछ ही टाइम बाद आपका सर दुखने लगेगा, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। आप जितनी चाहे मशक्कत कर लो लेकिन आपको इसका नुकसान होने ही वाला है। लेकिन अगर आप हेडफोन्स का बहुत ज्यादा यूज करते हो तो आप नॉइस कैंसिलेशन वाले ईयरफोन्स का यूज कर सकते हो, जिससे आपको बाहर की आवाज भी नहीं सुनाई देगी और आप आराम से वॉल्यूम कम रखकर उसका इस्तेमाल कर सकते हो। या फिर कंपनी के अच्छे वाले हेडफोन्स जिसकी साउंड क्वालिटी अच्छी हो, जिससे आप कम आवाज में भी सुन सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना। जुड़े रहना इस चैनल पे, मैं इसी तरह के फैक्ट्स रिलेटेड वीडियोस इस चैनल पर लाते रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।